नमस्कार, जियो स्टार्स के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हमें एक बार फिर से ज्वाइन किया है तिलक देवेश्वर जी ने। आप नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर हैं, हमेशा से बताती आई हूँ आपको कि एक प्रोलिफिक ऑथर है, पाकिस्तान पर 4 किताबें लिख चुके हैं। आई विल ऑल्सो रिकमेंड ऑल हिज बुक्स एज इसेंशियल रीड्स। अगर आपको पाकिस्तान के बारे में चीज़ें समझनी है, बलूचिस्तान में क्या हुआ उसके बारे में समझना है, केपी में आजकल जो चल रहा है उसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट क्या है आपको समझना है, तो आप तिलक देवेश्वर जी की जो किताबें हैं ज़रूर उनको खरीदें। पश्तूंस के ऊपर भी एक अलग से किताब लिख चुके हैं, पश्तूंस द कंटेस्टेड हिस्ट्री, राइट? जी जी, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन जियो स्टार्स टुडे सर। थैंक यू सो मच सोनम जी, नमस्कार। And as always, thank you for calling me. It's always a pleasure talking to you. It's always lovely to have you, sir. शुरुआत करेंगे जो गार्डियन की रिपोर्ट आई है, जो एक ब्रिटिश इंग्लिश डेली है, उन्होंने एक स्टोरी निकाली थी हाल ही में जिसमें वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि उनकी एक इन्वेस्टिगेशन है जो उन्होंने अपने तौर पे की है, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान की तरफ भी लोगों से बात की है, हिंदुस्तान में भी जो इंटेलिजेंस कम्युनिटी है उनमें से उनकी कुछ लोगों से उनकी बात हुई है, और वो इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हिंदुस्तान ने सच में पाकिस्तान में एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स करवाई हैं पिछले कुछ सालों में। अब इस रिपोर्ट को जब मैंने भी पहली बार पढ़ा तो मुझे उसमें बहुत सारी एक मिसप्रोनंसिएशन भी एक जो मेजर नजर आई वो आपने देखा, RNAW को जो उन्होंने रॉ लिखा था, स्पेलिंग भी RAW कर दिया है, R is capital, so it's immediately rung a bell कि ये कौन बोलता है, right? Then पन्नू को भी एक जगह मरा हुआ उन्होंने लिख दिया था, ऐसे एट्रीब्यूट किया था कि जैसे वो मरे हुए हैं, he and Niger both have passed away। बहुत सारी चीजें थी जो गलत थी factually, बहुत सारे discrepancies थे। But पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी, what did you make of that report? Have these people lost the sense of the ground realities in India? Very interesting question. You see, jahan tak jo what I could make out, aapne do cheezein jo batayi. Apart from that, agar aap article padhe, mere khayal 10 ya 12 ya 15 jagah pe they mentioned allegations, alleged. So the whole story is based on a kind of a myth. Main kuch bhi allegation kar dun and say it is an allegation. Aap serious responsible journalism agar kar rahe hain, then you have to come up with true saboot. You can't just say it is an allegation. And if you say it is an allegation, then where is the credibility? You know, I can read out so many sentences. Sometimes there are allegations in the same sentence twice. So I didn't find it credible at all. Then they say, based on Pakistani documents, including, they say, witness statements, passport details, bank accounts. Hain to aage karo ya, show it. Show what is the proof that you have. One place they say, transaction records of money having been sent, about 1.5 million rupees. I mean, meri knowledge mein, limited knowledge mein, ki bank account, bank to bank transfer hai, hawala hai ya kya hai, kis tarah ki receipt hai. रिसीट तो लेकर लाओ, दे शुड हैव सीन कि क्या रिसीट है। सो आई फाइंड द स्टोरी एब्सोल्युटली विदाउट एनी काइंड ऑफ क्रेडिबिलिटी व्हाटसोएवर, और हमें इसको बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं होना चाहिए कि व्हाट दे आर सेइंग, बट व्हाई दे आर सेइंग इट, दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग, नॉट सो मच एज व्हाट दे हैव सेड। एंड इसमें यू नो देयर आर 3 प्लेसेस व्हिच आई फाउंड वर स्पेशली इंस्ट्रक्टिव। इफ यू जस्ट अलाउ मी, I will just point out 3 areas. You see, ek to se say, the allegations of extrajudicial killings could raise difficult questions for Western countries that have pursued an increasingly close strategic and economic relations with Modi and his Hindu nationalist Bharatiya Janata Party government. Ek to ye na, they're trying to throw doubts on the relationship that the West has. Second dangerous thing is that they try and link Pulwama, what happened in February 2019, with the second term
when Prime Minister Modi was running for a second term at that time and was brought back to power in the aftermath of the attack. So subtle attempt to link the two. And third, that the RNAW is directly controlled by the office of the Prime Minister, who's running for a third term in office. So you get the flow. They are trying to discredit the Prime Minister, very subtly putting these insertions in different parts of the article. Now, at a simple reading, people may miss this point, but this is a subtle message that they are, and not so subtle message, they're trying to do it. And why are they trying to do it? It is not only this article, baki bhi kahi jagahon par, you know, many of these toolkits have come up. Aur iska reason hai ki India is not willing to toe the Western line. Hum apni strategic autonomy ke follow kar rahe hain. Hamari jo policy hai ki dono se bana ke rakhna, Russia ho ya America ho, we are not following their line. Aur ye unko bada uncomfortable lag raha hai. And they feel that if Prime Minister Modi were to come back, and if Prime Minister Modi was to come back with the same kind of majority, they probably will want him to come back, but with a reduced majority, to wo kabu mein rahe. So ye is tarah ki cheeze ye ho rahi hai, aur isme to bilkul itna blatant kiya hua hai ki that I'm surprised ki jo unki legal team, unki har ek article goes through the legal team. How did this pass the legal team? Supposing somebody files a case against the Economist, ye to bilkul hi nahi stand karega. It will not stand in any court of law. They will have to pay huge damages. Because aap allegation ke basis par ek sovereign country pe itna serious ilzaam laga rahe hain. So I'm shocked really. Last year also, I think in September, they had come out, Guardian had come out with a similar story. So consistent unki line hai. Ek pattern maine notice kiya waise bhi ki aajkal jab bhi America ko kuch kehlwana hota hai na, say it without saying it, तो use जो है वो British media का ज़्यादा होता है। ये कुछ सालों से you know you can just see that pattern. Even जो अगर आप Israel और Palestine की भी बात करें, उनके ऊपर भी जो coverage हो रही है, British media जो है, they are the ones who are leading it, the entire coverage and lopsided coverage mostly, जिसमें वो एक ही side को demonize करना, तो ये एक कोई पैटर्न है जो चल रहा है आजकल की ब्रिटिश मीडिया का ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है. एक और जो चीज से नजर आई वो ये थी कि ब्रिटिश मीडिया या फिर कोई भी आप वेस्टर्न मीडिया अगर आप देखें तो वो ये दावा करते नजर आते हैं कि हम हिंदुस्तान को बहुत अच्छे से समझते हैं, हम हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं ऑन द ग्राउंड. जबकि इससे तो ऐसा लगता नहीं है कि वो हिंदुस्तान को समझते हैं, क्योंकि उनको ये शायद खबर नहीं थी कि अगर आप वो ऐसी कोई स्टोरी करेंगे तो हमारी जो स्टेट है वो एक नॉन एग्रेसिव एंटिटी शुरू से रही है ना. ये अमेरिका नहीं है कि लोग सड़कों पे उतर जाएंगे कि अरे हमने कहीं जाके बम गिरा दिए. हमारे लोगों का जो है वो स्टेट के ऊपर यकीन है कि अगर हमारी गवर्नमेंट ने कुछ ऐसा किया भी है तो वो देश हित में किया होगा या फिर हमें किसी ने बहुत मजबूर किया होगा. एक रिलेशनशिप भी होती है ना बिटवीन द पीपल एंड द स्टेट. तो इंडिया में इट्स वेरी डिफरेंट कंपेयर टू वेस्टर्न डेमोक्रेसी. सो आई थिंक दे ऑल्सो मिस्ड दैट पॉइंट. आपने ऑलरेडी बात की कि वो उसको पुलवामा से लिंक करने की कोशिश कर रहे हैं. राजनाथ सिंह की जो स्टेटमेंट आई थी उसके बाद ये हुआ. क्यों कोशिश कर रहा है पाकिस्तान उसको वहां से लिंक करने की, जबकि पाकिस्तान में तो खुद ये लोग मान चुके हैं ना कि हमने पुलवामा कराया. फवाद चौधरी ने असेंबली में खड़े होकर बोली ये बात कि इमरान खान की क्यादत में करवाया. तो अगर हमने कुछ किया भी पलट के या हम करें तो उसमें गलत क्या है? उसमें यू नो अगेन टू पॉइंट्स दैट यू हैव रेज्ड. पहला तो ये जितने भी फॉरेन मीडिया है जिनके भी कॉरेस्पॉन्डेंट्स या स्ट्रिंगर्स हैं सब डेली बेस्ड हैं. कोई फील्ड में जाकर रिपोर्टिंग नहीं करता या स्टोरी नहीं कलेक्ट करता. दे डिपेंड ऑन इंडियन जर्नलिस्ट्स और इंडियन कॉलमनिस्ट्स जो अपने एयर कंडीशन ऑफिस में बैठकर लिख रहे हैं एंड हु राइट एंटी गवर्नमेंट आर्टिकल्स. उनका वो करके रीट्रेड करके अपना कर लेते हैं. So they are totally out of touch with reality. Aur dusra, what they don't understand, you raise a very important point. India has been a victim of terrorism 1989 se, 79 se. And we have not reacted. So people mein itna ek taraf ki nafrat aur anger hai against terrorism. So naturally they will support any government that is perceived
कि भाई ये कुछ कर रही है, कुछ बदला ले रही है, कुछ हमें प्रोटेक्शन के लिए ये अभी कर सकती है. सो उसका रिएक्शन विल बी वेरी पॉजिटिव फॉर द गवर्नमेंट ऑफ द डे. कोई भी गवर्नमेंट अगर ऐसा करेगी तो लोगों, बिकॉज यू नो वी हैव बीन द विक्टिम्स फॉर डेकेड्स ऑफ टेररिज्म. कभी भी टेररिस्ट आके कुछ भी आपको थप्पड़ थप्पड़ मार के लोगों को मार दिया एंड नो रिएक्शन, वी आर नॉट एबल टू. फॉर द फर्स्ट टाइम 2016 में आपको याद होगा जब उरी का वाक्य हुआ, उसके बाद 2019 में जब बालाकोट का वाक्य हुआ, सो दैट पीपल फेल्ट अ सेंस ऑफ दैट वी आर डूइंग समथिंग, द गवर्नमेंट इज डूइंग समथिंग हमारी प्रोटेक्शन, हमारी सुरक्षा करने के लिए. और ये नहीं कि कोई भी आके हमें मार सकता है, उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा. सो इससे जो रिएक्शन वेरी पॉजिटिव हुआ है गवर्नमेंट के लिए, और जो थोड़ी बहुत सीटें, आई थिंक द गवर्नमेंट विल रीप द बेनिफिट ऑफ दिस. और फिर आपने राजनाथ सिंह जी की बात की, कि पीपल आर ट्राइंग टू से कि उन्होंने एडमिट कर दिया कि हमने जो गार्डियन की स्टोरी है. एक्चुअली व्हाट पीपल डोंट रियलाइज, हिंदी का मुहावरा है ना, घर के घर में घुस के मारेंगे. व्हाट डज इट एक्चुअली मीन? लेट मी बिगिन बाय सेइंग दैट यू नो इवन द यूएन चार्टर, इन आर्टिकल 51, यूएन चार्टर परमिट्स द राइट ऑफ इंडिविजुअल सेल्फ डिफेंस और कलेक्टिव सेल्फ डिफेंस ऑफ स्टेट्स हु आर द विक्टिम्स ऑफ वायलेंस फ्रॉम अदर कंट्रीज. आप उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके क्या मतलब होगा सेल्फ डिफेंस का? यही कि आप घर में घुस के मारेंगे तो क्या, यू नो. सो पाकिस्तान इज ट्राइंग टू मेक इट कि इंडिया ने देखो एडमिट कर लिया कि वो एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स, एक्स्ट्रा टेरिटोरियल किलिंग्स कर रहे हैं. अरे भाई, अगर करना करे करा भी हुआ हो तो वी वेल विद इन राइट्स. अब जैसे बालाकोट का अटैक किया था, क्योंकि द अटैक केम फ्रॉम पाकिस्तान, जैसे मोहम्मद ओपनली एडमिटेड कि उन्होंने किया है, तो आपने यू नो यू रिटायर एंड नोबडी इन द वर्ल्ड नो कंट्री ऑब्जेक्टेड टू व्हाट यू हैव डन. तो राजनाथ सिंह जी भी यही बोल रहे हैं ना कि अगर आप हमारे घर में आके टेररिज्म करोगे, हमारे लोगों को तंग करोगे, हमारे लोगों को मारेंगे, हम चुपचाप नहीं बैठने वाले. एंड जो उन्होंने कहा है, इट इज बेस्ड ऑन द केपेबिलिटी दैट इंडिया हैज डेवलप्ड ओवर द लास्ट 10 ईयर्स, जैसे उरी में किया, बालाकोट में किया. हमारे पास अब केपेबिलिटी है, मोर देन दैट हमारे पास पॉलिटिकल विल है, हम ये करेंगे. तुम हमको ऐसे तंग करोगे तो यू बी श्योर दैट देयर विल बी अ रिएक्शन. सो पाकिस्तान इज जस्ट ट्राइंग टू कवर अप बाय सेइंग देखो इंडिया ने एडमिट कर लिया कि ये करते हैं, बट द डीपर मैसेज दैट वी हैव सेंड टू देम कि आप अगर टेररिस्ट भेजोगे और वो टेररिस्ट पाकिस्तान में भी हैं, वो हमसे छुप नहीं सकते, हम पाकिस्तान में भी जाके उनको करेंगे, बिकॉज वी हैव द राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस गिवन टू अस बाय कस्टमरी लॉ, गिवन टू अस बाय द यूएन चार्टर. सो आई थिंक दैट वाज द रियल इंपोर्ट कि वार्निंग पाकिस्तान कि वी डोंट थिंक दैट यू कैन गेट अवे विद दिस. बिल्कुल बिल्कुल. और सर राजनाथ सिंह ने तो इंटेलिजेंस ऑपरेशंस की तो बात की नहीं, उन्होंने इन जनरल बात की थी. और बिल्कुल जनरल बात की, बिल्कुल. हाँ, और ये चीज तो भारत ने हमेशा से मानी है कि हमने पाकिस्तान के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक्स किए हैं. और यहाँ पे आप इतना बड़ा तजाद देखें कि पाकिस्तान ने खुद अभी हाल ही में क्या किया है, अफगानिस्तान के अंदर इन्होंने स्ट्राइक्स की, और इन्होंने ये बात मानी दुनिया के सामने कि हाँ हमने स्ट्राइक्स की हैं. इन्होंने डिनाई नहीं किया उस बात को, ये कह के कि ये हमारे लेजिट टारगेट्स थे, ये TTP के लोग थे. और इंटरनेशनल कम्युनिटी ने भी कहीं ना कहीं पाकिस्तान का इसमें साथ दिया. अगर आप देखें, US ने कहा कि पाकिस्तान का हक बनता है अगर अफगान सॉइल यूज हो रही है पाकिस्तान के अगेंस्ट. तो आप डिफरेंट यार्ड स्टिक्स तो नहीं अप्लाई कर सकते ना. आज जब आपकी अपनी बात आ गई तो व्हाट तालिबान रूल्ड अफगानिस्तान इज टू पाकिस्तान, पाकिस्तान हैज ऑलवेज बीन टू इंडिया, राइट? इवन दो इट्स नॉट बीइंग रूल्ड बाय लाइक सो कॉल्ड तालिबान, बट यू नो. बिल्कुल. और इसमें एक चीज अगर मैं ऐड कर दूं, सॉरी टू इंटरप्ट जी, पहले भी पाकिस्तान ने इस तरह के अटैक्स किए अफगानिस्तान में, पर कभी क्लेम नहीं किया. बिल्कुल. दिस वाज द फर्स्ट टाइम दे एक्चुअली क्लेम दोस एयर स्ट्राइक्स. यू नो, सिमिलरली जब ईरान ने उन पे मिसाइल दागे थे, उन्होंने भी रिटेलिएट किया एंड दे हैव सेड सो ओपनली. बिल्कुल. सो दे आल्सो फील दैट दे हैव द राइट ऑफ हॉट परस्यूट और सेल्फ डिफेंस. तो भैया, यू नो, वी आर आल्सो बिलोंग टू द सेम कमिटी ऑफ नेशन, यू नो, कम्युनिटी ऑफ नेशंस. वी हैव द सिमिलर राइट एंड वी विल एक्सरसाइज. यू सी, ये करने के लिए आपको पॉलिटिकल विल चाहिए. बिल्कुल. एंड दिस गवर्नमेंट हैज डेमोंस्ट्रेटेड दैट इट हैज द पॉलिटिकल विल टू डू सो, एंड वी विल नॉट लीव आवर पीपल डिफेंसलेस. बिल्कुल.
एंड ऑन एन अनरिलेटेड नोट, मतलब अगर ये जिन ऑपरेशंस की पाकिस्तान बात कर रहा है कि इंडिया ने करवाए हैं या आरएनडब्ल्यू ने करवाए हैं, मतलब ये तो वैसे भी इस तरह के जो ऑपरेशंस होते हैं वो स्पाई एजेंसीज के दायरे में आ जाते हैं, वो वैसे भी डिनाइबल इंटेलिजेंस ऑपरेशंस होते हैं, वो दुनिया भर में हर एजेंसी करती है, राइट? अगर आप एक मिनट के लिए पाकिस्तान की बात को थोड़ी सी लेजिटिमेसी भी दे दें तो ये तो दुनिया भर की एजेंसीज करती हैं। आप ये बिना सबूत के किसी के पास नहीं जाके कह सकते कि इंडिया करवा रहा है क्योंकि आपको लगता है कि इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है। हमें तो ये भी लग सकता है ना कि आप ऐसे लोगों को बंप ऑफ कर रहे हैं अब, क्योंकि अब इंडिया बिल्कुल पाकिस्तान हैज गॉट अ ट्रैक रिकॉर्ड, बिल्कुल, जो उन्होंने टेररिस्ट पाले थे या इस्लामिक रेडिकल्स पाले थे उनको वन बाय वन इट हैज बीन किलिंग देम ऑफ। मैं आपको दो तीन एग्जांपल देता हूं। The person who set up the Sipahi Sahaba, earlier it used to be called Anjuman Sipahi Sahaba, then they found that uska acronym ASS hota hai, AS. So they realized ki ye to achi cheez nahi hai, to unhone change karke Sipahi Sahaba Pakistan kar diya. Azam Tariq, he was a member of parliament, he was a member of National Assembly. 2003 they bumped him off because he was going beyond their control. Similarly, there were three people who set up the Lashkar-e-Jhangvi. Lashkar-e-Jhangvi jo Sipahi Sahaba se toot kar aayi thi, who were even more extreme than what the Sipahi Sahaba was. And these organizations were all anti-Shia. Teen log the, Riaz Basra, Malik Riaz aur Akram Lahori. Pehle do, Malik Riaz aur Riaz Basra, encounters mein maar diye Pakistan ne. The third one they arrested, recently has been released on bail. Ab mujhe pata nahi hai, bail mein usko release karke क्या मकसद था, इसके बारे में भी हम न्यूज पढ़ेंगे कि इसका यू नो समथिंग हैज हैपेंड टू हिम। सो पाकिस्तान हैज गॉट दिस ट्रैक रिकॉर्ड, इसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा भाई, ये तुम्हारे ही लोग थे। और सबसे बड़ी बात सुनो, व्हाट आर दीज पीपल डूइंग इन पाकिस्तान? पाकिस्तान तो कहता है ना कि माई टेरिटरी इज नॉट बीइंग यूज्ड फॉर टेररिज्म एनीवेयर एल्स, तो आपके नहीं करे। तो ये लोग हु हैव बीन कन्विक्टेड in different in India, certainly even some are UN designated terrorists. ji to aapke yahan kyu pale hue aapne? ab to mainstream tv pe bol rahe hain ki jo kashmir ke itihadi the, jo kashmir mein jihad karke aaye the, unko target kiya gaya hai. to matlab aapne aise log paal kyu rakhe the? aap to kehte ho ki hum unko sirf diplomatic support dete hain, political support dete hain, hum jihadi to bhejte hi nahi, na unko hum harbor karte hain. to pehle to ye sawal pakistan ne uska jawab de na, ये बंदे आपके पास थे कैसे और ओपनली धनाधन घूम रहे हैं? किसी को जाके पहाड़ों पर तो नहीं मारे मारे ना, ये तो कोई इन मेन टाउन्स लाहौर है, रावला कोट है, कहीं भी है, कराची है। सो पाकिस्तान इज अ लॉट ऑफ एक्सप्लेनेशन टू डू, और इसी कारण पाकिस्तान ज्यादा आवाज नहीं उठा रहा। पंजवार क्या कर रहा था वहां पे? वो क्या कर रहा था? सरदार होके वो उधर उधर क्या करने गया था? हाँ एग्जैक्टली, पासपोर्ट और वो भी दिखाए कि इन्होंने रिक्रूट करके इन लोगों को मरवाया है। अच्छा, दैट पुअर फेलो वन ऑफ देम, आई थिंक आनंद उसका नाम है, he came on the TV the other day. I said, मैं तो दुबई में बैठा एक बिजनेसमैन हूँ, मेरा नाम रिलीज करके दिल्ली में लोगों ने मुझे बोला कि तुम क्या कर रहे हो। इसे मैं भागा भागा वापस आ गया, because they said they put a target on my back. कोई भी कहेगा अच्छा तू, you are the man. जी. So he said, मैंने तो I am a legitimate bona fide businessman. बिल्कुल. और तो you know, so this is उनकी जो number one agency है, this is the level of intelligence they have. वो किसी का भी उठा के you know, ये तो इनका वतीरा है ना, जैसे पंजाबी में कहते हैं, इनका इनका ये ऐसे ही करते हैं ये। अभी जो शेर अफजल मरवत है, उसने पिछले दिनों क्या बयान दिया था कि मुझे किसी ने ये बताया है कि मरियम नवाज की किसी इंडियन आदमी के साथ डील हुई है, आदमी का नाम भी बता दिया, ठीक है, उसने पता नहीं कोई हिंदू नाम, बस तीन चार होते हैं उसी के ऐसे वो बनाते रहते हैं ना ऐसे कॉम्बिनेशंस वगैरह,
योगेश एक बड़ा चढ़ा हुआ है इनके मुंह पे, तीन चार नाम ही होते हैं ज्यादातर ना, ऐसे कोई नाम भी दे दिया कि मरियम नवाज ने मेरी सुपारी निकाली है मरवत की कि मुझे वो मरवाना चाहती है इंडियन एजेंसीज के साथ मिलके। तो भाई मरियम के हाथ तो अपॉर्चुनिटी लग गई, उसने इसको FIA में बुलवा लिया। अब जब इनको FIA बुलाया तो इनको आपने पढ़ी वो स्टोरी पूरी? नहीं, नहीं, इनको नहीं। बोला कि आप बताएं आपका सोर्स कौन था। तो अब शेर अफजल मरवत ने अपना सोर्स बता दिया। अब जब उस बंदे को बुलाया तो वो कह रहा है कि ये कैसा आदमी निकला, मैंने इसको ऐसे कुछ सुनाया, इसने आगे जाके बोल दिया। तो अब उसको पकड़ के बैठे हैं वो कि अब तुम बताओ तुम्हारा सोर्स क्या था, तुम्हें भी तो किसी ने बताया ना। तो वो इस लेवल पे कहानी आ गई है कि मरियम उसको बोल रही है कि तू बता अब कि तूने कहा है कि किसी इंडियन आदमी ने, मतलब थिंक, जस्ट थिंक ऑफ द लेवल, जिस लेवल तक ये जा सकते हैं। कुछ भी मनगढ़ंत कहानियां एक दूसरे पे भी बना रहे हैं, सिर्फ हम पे नहीं बना रहे हैं, एक दूसरे को टारगेट करने के लिए भी ये काम कर रहे हैं। अच्छा, शहबाज शरीफ जो है उनका पहला इनॉग्रल विजिट जो था, फर्स्ट फॉरन विजिट था उनका आफ्टर ही टुक द ओथ दिस टाइम और गॉट सिलेक्टेड दिस टाइम, वो सीधे गए सऊदी अरेबिया, राइट? और वहां जाके एक तो कश्मीर के ऊपर जॉइंट स्टेटमेंट एक आई है, उसके ऊपर बहुत ज्यादा लोग जो है वो एनालिसिस कर रहे हैं अपने अपने तरीके से, उसका इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं। साथ ही साथ इनको कुछ $5 बिलियन की इन्वेस्टमेंट की सऊदी अरेबिया ने बात की है। तो दो मेरे आपसे सवाल है, पहले तो आप कैसे देखते हैं उस स्टेटमेंट को जो कश्मीर पे आई है जॉइंट स्टेटमेंट? दूसरी बात ये कि सऊदी अरेबिया पाकिस्तान को पैसा क्यों नहीं दे रहा है, यू नो लोन क्यों नहीं दे रहा है, वो ये क्यों कह रहे हैं कि आप चले हम आते हैं इन्वेस्ट करते हैं आपके यहाँ? सो व्हाई सो मच ट्रस्ट डेफिसिट? सो उसमें यू नो यू राइटली पिक्ड ऑन टू जो मेन चीजें हैं, मुद्दे हैं जो जॉइंट स्टेटमेंट में निकले। एक तो कश्मीर के बारे में इंडो पाक डायलॉग, और दूसरा है जो इकोनॉमिक ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट है। अच्छा, जो पहला जो है, पाकिस्तान तो ऑफकोर्स ये प्रोजेक्ट करने की कोशिश कर रहा है कि देखिए जॉइंट स्टेटमेंट में हमने कश्मीर का मुद्दा उठा लिया। द रियलिटी इज जो पाकिस्तान की कंसिस्टेंट पोजीशन रही है कि रिजोल्यूशन ऑफ कश्मीर थ्रू द यूएन रेजोल्यूशंस। सऊदी अरेबिया ने उसको बिल्कुल ही रफा दफा करके बोला डायलॉग बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान है ना टू रिजोल्व आउटस्टैंडिंग इश्यूज इंक्लूडिंग दैट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। So this actually is a setback for Pakistan because Saudi Arabia is telling them tum kis duniya mein reh rahe ho, you know, get on with it, resolve your issue through dialogue, bilateral dialogue with India, because you know India doesn't want third party mediation. Aur jab tak Pakistan India ke sath apna masla resolve nahi karega, its economy is not going to grow, aur kaun aake investment karega when you have so much of insecurity and so much of uncertainty. So this, I think, was a very significant part of the statement कि उन्होंने Saudi Arabia ने clear cut बता दिया है कि हमारे आगे आप इंडिया से बात करके जितनी भी आपके outstanding issues है for the sake of peace and stability in the region, including Kashmir, आप इंडिया से बात करें solve करें। So पाकिस्तान का एक तो जो UN resolutions का जो बुखार उनपे सालों साल चढ़ा हुआ है वो आई थिंक थोड़ा कम होना चाहिए। अच्छा, दूसरा जहाँ ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट की बात है, इसी इट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि 2019 से लेकर अब तक मैं टोटल कर रहा था, आई जस्ट रीड आउट द वेरी इंटरेस्टिंग फिगर्स फॉर यू एंड योर ऑडियंस, कि फरवरी 2019 में जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर था तो देयर वाज टॉक अबाउट $20 बिलियन इन्वेस्टमेंट बाय सऊदी अरेबिया। In 2022, when Shehbaz Sharif was the Prime Minister, they talked about $8 billion investment from Saudi Arabia. September 23, it became $25 billion from Saudi Arabia and $25 billion from UAE. Anwarul Haq Kakar was the caretaker Prime Minister. November 23, mein it became $10 billion. Aur ab $5 billion ki baat ho rahi hai. So you will see that Saudi Arabia, I don't know whether Saudi Arabia has even said they will do that, but Pakistan ki taraf se announcement ho gaya ki Saudi Arabia $25 billion invest karne wala hai, aur UAE bhi 25 aur through that special investment facilitation council. Aaya kuch nahi hai abhi tak Saudi Arabia ne ye kya kiya hai ki jab Pakistan ko emergency hoti hai where their foreign exchange reserves drop below a certain minimum,
वो उनके सेफ डिपॉजिट्स रख देते हैं लाइक एन एफडी, तो वो इज अबाउट 3 बिलियन एट द मोमेंट. एंड मैक्सिमम, आई थिंक मैक्सिमम दैट विल हैपन इज दैट सऊदी अरेबिया मे गिव देम अनदर 2 बिलियन, तो वो टोटल 5 बिलियन हो जाएगा. सी सऊदी अरेबिया भी कोई भी कंट्री हो, भाई सऊदी अरेबिया जब तक एक स्थिरता नहीं है कंट्री में, लॉ एंड ऑर्डर एंड सिक्योरिटी सिचुएशन इज नॉट गुड, और कंटिन्यूएशन ना हो इकोनॉमिक पॉलिसी में, फाइनेंस मिनिस्टर्स में, तो बाहर की कंट्री कैसे आके, किसी के पास पैसे मुफ्त तो नहीं है ना, ये तो मेरी कमाई है. हर एक कंट्री कहता है ये तो हमारी कमाई है, हम आपके यहाँ के इन्वेस्ट करेंगे, हम आपको खैरात तो नहीं दे रहे ना, वी वॉन्ट इन्वेस्टमेंट, वी वॉन्ट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट. सो दैट इज वाई सऊदी अरेबिया हैज बीन वेरी कॉशियस, चाइना हैज बीन वेरी कॉशियस. चाइना ने पहले सीपेक में 62 बिलियन डॉलर्स की अनाउंसमेंट की थी, अब तक इट हैज पीक्ड एट अबाउट 22 बिलियन डॉलर्स. दे नो कि भी अब सब स्टेबिलिटी नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है, हम कहाँ इन्वेस्ट करेंगे बिकॉज रिटर्न तो हमें मिल नहीं रहा. हमेशा पाकिस्तान रोल ओवर की बात करता है. अच्छा, सऊदी अरेबिया के पास भी 1 साल के लिए डिपॉजिट होता है, जब वो साल खत्म होता है फिर भागे भागे जाते हैं सऊदी अरेबिया, कभी इसको रोल ओवर कर दो तो सऊदी अरेबिया रोल ओवर कर देता है. तो नो फ्रेश इन्वेस्टमेंट एज सच हैज कम. दे टॉक अबाउट जो रिको देख है बलूचिस्तान में वहां करेंगे, रिफाइनरी की बात तो मैं पिछले 5-6 सालों से सुन रहा हूँ कि ग्वादर में करेंगे, कराची में करेंगे रिफाइनरी, बट इवन फॉर सऊदी अरेबिया इट इज डिफिकल्ट. कि आप, सो दैट्स व्हाई दे आर सेइंग आप इंप्रूव योर रिलेशन विद इंडिया, ट्रेड या इंप्रूवमेंट, कश्मीर का अगर मसला है उसको रिजोल्व करें, देन यूर ओन इकोनॉमी विल स्टार्ट डूइंग बेटर, फिर आपके पास इन्वेस्टमेंट आएगा. और जब तक ये नहीं होगा, अब यू नो, सो ऊपर ऊपर से सब कहेंगे ब्रदरली नेशंस एंड ये एंड वो एंड ऑल दैट, बट इन रियलिटी इट विल बी प्रॉब्लमैटिक. सो ऑन बोथ दीज इश्यूज मेरे ख्याल पाकिस्तान को काफी धचका लगा है ऑन ऑन दिस ट्रिप. तभी आप देखेंगे, यू नो, आई मीन आई एम नॉट श्योर, दिस इज माय प्योर गेस वर्क, जब भी कोई इंपॉर्टेंट फॉरेन विजिट होता है ना, पाकिस्तान कुछ शोशा शोर देता है. जब आसिम मुनीर गए थे यूएसए, सो देयर वाज दिस बिग टॉक, यू हैव आल्सो मेंशनड इट, द बिग टॉक कि भाई दाऊद इब्राहिम खत्म हो गया है. सो द होल इंडियन मीडिया टेंशन वाज डाइवर्टेड टुवर्ड्स दैट. नाउ व्हेन ही इज गोइंग टू सऊदी अरेबिया, पीपल आर सेइंग कि हाफिज सईद हैज बीन पॉइजनड बाय अननोन पॉइजनर्स, अगेन मीडिया टेंशन गॉट डाइवर्टेड. बट रियलिटी इज जिस विजिट में हुआ क्या, यू नो द विजिट. So you've done a program, you've done a show on this. I was watching your show. I wrote an analysis on this and then kind of deliberated on it during the show. But ab ek aur cheez notice kariyega, source hamesha same hi hota hai. Haan, exactly. Aur jo yahan se jo usko break karta hai na story ko, wo bhi same hi hota hai. Unko lagta hai. That's unfortunate. Ji. Nahi nahi, jo idhar hai unko lagta hai ki mujhe badi exclusive khabar mil rahi hai. Yeah. To mere credentials jo hai wo, you know, build up ho rahe hain. और जो वहां होता है उसको लगता है कि अगर एक प्रोग्राम ये करेंगे तो 2-3 तो भाई हम भी घिस घिस के कर ही देंगे. तो हमें तो वैसे ही दिन में बस हमारा एक गोल है, दिन में 7 वीडियो निकलनी चाहिए. तो चले 3-4 वीडियो तो हम आराम से घसीट देंगे ना. तो उसमें कहीं ना कहीं जो ट्रूथ है दैट इज बिकमिंग अ कैजुअलिटी. तो पहले तो मुझे लग रहा था इट्स बीनीथ माई डिग्निटी टू इवन कॉमेंट ऑन दैट, बट देन आई सॉ लाइक द होल मीडिया हैज पिक्ड इट अप. मतलब क्या मजाक है यार. जर्नलिस्ट में ये होता है कि इट्स वेरी एक्सक्लूसिव. ऐसे तो मुझे दिन में 10 खबरें आती हैं, तो मैं तो हर चीज जाके गला फाड़ के बोलना नहीं शुरू कर देती ना, क्योंकि जब तक मैं 10 चीज लोगों से कंफर्म ना कर लूं, यू कांट से दैट. कई लोग होते हैं उनको होता है कि नहीं नहीं मैं क्विकली ब्रेक कर देता हूं, तो आई विल गेट अ लॉट ऑफ एंड जो पाकिस्तानी साइड है दे नो दे कैन प्ले व्हिच जर्नलिस्ट, तो उसी को देंगे. ट्रू ट्रू. अच्छा, हमने चाइनीज की भी बात की, तो चाइनीज को आजकल बहुत टफ टाइम दिया हुआ है पाकिस्तान ने या पाकिस्तान में रहने वाली कुछ कुवतों ने.
वैसे तो 2008-09 से ही शुरू हो गए थे चाइनीज बोलना कि हमें खतरा है, हमने कुछ रिपोर्ट्स देखी है इंटेलिजेंस की कि हमारी एम्बेसीज को, हमारे कॉन्सुलेट्स को टारगेट किया जा सकता है। 2008 या 2009 में ये पहली रिपोर्ट आई थी, आई एक्चुअली रेड इट। उसके बाद आपको पता है लगातार कुछ ना कुछ इनके साथ होता ही रहता है। 2018 में तो इनका जो कॉन्सुलेट था क्लिफ्टन में, मेरे ख्याल से कराची में, क्लिफ्टन में ही था शायद, उस पर भी एक अटैक हुआ जिसकी जिम्मेदारी जो बलोच इंसर्जेंट्स है उन्होंने ली। अभी हाल ही में मार्च के महीने में 10 दिन के अंदर अंदर 2-3 बड़े बड़े हमले हुए हैं। अच्छा, और इंटरेस्टिंग बात यह है कि चाइनीज ने अपनी टीम भेज दी है पाकिस्तान में, जो वो वैसे करते ही रहते हैं। मेरे आपसे दो सवाल हैं। एक तो पहली ये चीज़ कि पाकिस्तानी चाइनीज को कैसे अलाउ कर रहे हैं आके कि आप आए यहाँ पे, ये तो जिम्मेदारी तो द स्टेट ऑफ पाकिस्तान की बनती है ना कि यू bring the culprits to the book. आप एक foreign intervention allow कर रहे हैं, तो ये किस तरह की sovereignty है जहाँ foreign से एक team आ रही है वो investigate कर रहे हैं। दूसरी बात ये, मरियम नवाज ने एक बहुत interesting बात कही है, उन्होंने ये कहा है कि जो Chinese हैं वो पाकिस्तान में जो भी security protocols होती हैं उनको follow करने से इनकार कर देते हैं, वो बात नहीं सुनते हैं हमारी, जब हम उनको बोलते हैं तो वो boss around करते हैं, और जो गाड़ी वो इस्तेमाल कर रहे थे वो बॉम्ब प्रूफ भी नहीं थी। बहुत सारी सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स का ख्याल जो है नहीं रखा गया था, जो इन्फॉर्म करना होता है वो भी नहीं किया था। तो एक इसमें पता नहीं अब ये सच है कि नहीं है, मैंने एक स्कूप की तरह आप इसे आप लीजिएगा, ये सुनने में आ रहा है कि जो सीपैक है ना उसमें एक सिक्योरिटी कॉपरेशन का एलिमेंट भी तो है ना, सिक्योरिटी का एक कॉम्पोनेंट है, और उसमें थोड़ी सी एम्बिग्विटी रह गई है। ये कहा जा रहा है कि जो गाड़ियां चाइनीज वर्कर्स इस्तेमाल करते हैं उनको आपको बॉम्ब प्रूफ करना है और एक दो और प्रोटोकॉल से जिनको फॉलो करना है। अब इस पे एम्बिग्विटी है, इस पे कोई क्लैरिटी नहीं है कि ये करवाएगा कौन, ये चाइनीज का काम है ये पैसे लगा के करना या पाकिस्तानीज का काम है कि ये गाड़ियों को बॉम्ब प्रूफ कराना। तो उस पर भी इनके आपस में ना वो नहीं बन पा रहा है, कोई कंसेंसस नहीं बन पा रहा है, तो उस चक्कर में भी बहुत कंफ्यूजन है। ये तो बहुत ही छोटे लेवल की बात है ना कि मतलब इस पे दो स्टेट्स जो है वो मतलब उनकी कंसेंसस नहीं हो पा रहा, जो इतनी जिनकी गहरी दोस्ती है, हिमालय से ऊंची समुंदर से गहरी, तो ये कैसे है कि कुछ मिलियन डॉलर्स की बात होगी मेरे ख्याल से। नो, इट इज द होस्ट गवर्नमेंट, सिक्योरिटी हैज टू बी प्रोवाइडेड बाय द होस्ट गवर्नमेंट, दैट इज पाकिस्तान। अच्छा, ये जो बस है, मरियम ने कहा कि वो प्रोटोकॉल्स ही फॉलो कर रहे, रियलिटी ये है कि पाकिस्तान ने उनको दे आर सपोज्ड टू प्रोवाइड फुल प्रूफ सिक्योरिटी। अच्छा, फुल प्रूफ सिक्योरिटी का ये हाल कि बस वाज नॉट नॉट ओनली बॉम्ब प्रूफ, बुलेट प्रूफ भी नहीं दे, व्हिच दे आर सपोज्ड टू प्रोवाइड। तो आप देख लीजिए, पाकिस्तान कहता है फुल प्रूफ सिक्योरिटी हम प्रोवाइड कर रहे हैं, बट उन्होंने इस तरह की बस दी व्हिच वाज कुड नॉट बी विदस्टैंड। और किसी भी कन्वेंशन में अगर आप, जो भी होस्ट गवर्नमेंट होता है, सिक्योरिटी तो जिम्मेदारी तो पहले उसकी होती है। जब कोई भी चाइनीज डिग्नेटरी आता है उसकी प्रोटेक्शन, चाइनीज एम्बेसी है इस्लामाबाद में, उसकी प्रोटेक्शन की जिम्मेवारी तो होस्ट गवर्नमेंट की है। तो पाकिस्तान इस रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग नहीं सकता, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी एंड दे शुड हैव डन इट। इट्स अ बिग सिक्योरिटी लैब्स है, इंटेलिजेंस लैब्स है ये, क्योंकि। और एक और मैं पढ़ रहा था कि ये जो गाड़ी जो यूज, ये चमन बॉर्डर से स्मगल होकर आई थी, इस पर कोई कस्टम ड्यूटी नहीं थी, और 10 दिन तक वो एक पेट्रोल पंप पे पार्क थी। अच्छा, अगर कोई गाड़ी इस तरह की सस्पिशियस 1 दिन 2 दिन 10 दिन तक हो, जो आपके सिक्योरिटी लोग जो गश्त करते हैं या नॉर्मल पुलिस वर्क में करते हैं, किसी ने नहीं पूछा कि ये गाड़ी यहाँ क्या कर रही है, किसकी गाड़ी है, हु इज रिमेंबर रिस्पॉन्सिबल। तो अगर इफ यू हैव रियली गुड सिक्योरिटी विच एवर इज ऑन द रूट ऑफ दैट वेयर द बस इज सपोज टू ट्रेवल, दिस इज अ डेली अफेयर, दे शुड हैव सीन कि गाड़ी यहाँ क्या कर रही। सो इट इज अ टोटल लैक ऑफ सिक्योरिटी कॉन्शियसनेस, और एक तरह से पाकिस्तान ने इनको तो ड्यू टू देयर ओन लैप्सेस, अब जाके वो एम्बेसी जाके वो बुक साइन कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, बट द फैक्ट ऑफ द मैटर इन्होंने चाइनीज को तो मरवा दिया, ये तो अफगानों ने किया है। सो टू ट्राई एंड ड्राइव अ वेज बिटवीन चाइना एंड अफगानिस्तान, चाइना इन्वेस्ट कर रहा है अफगानिस्तान में, देसाइनिक है, अदर ट्रेड विच इज द ट्राइंग टू डू विद Afghans are keen on that because उनके पैसे आएंगे। तो पाकिस्तान कोशिश कर रहा है टू यूज दिस से, ये तो अफगानों ने किया है,
So you should be careful of your relationship with the gods. You know how they are trying to twist this to their advantage. Galti unhi ki hai. They should have had better standard. This is a standard operating procedure. Jo convention mein likha bhi gaya hai ki, you know, it should be bulletproof and bomb-proof. That gadi was not supplied, and it is their responsibility of Pakistan to have supplied it. पर दूसरी बात जो मैंने आपसे पूछी कि उनकी टीम को अलाउ कर रहे हैं कि वो वहां आगे इन्वेस्टिगेट करें, तो इस तरह से तो भारत ने भी बहुत बार बोला है कि आप हमें मौका दें, हमारे इन्वेस्टिगेटर्स आएंगे, उनको ग्राउंड पे चीजें देखने दें, तो हमारे साथ तो कभी कॉपरेट नहीं करते ये। नहीं, वो चाइना बादशाह है, पैसे दिए हुए, तो अपने इन्वेस्टिगेटर्स भेजेंगे भी नॉर्मली, इवन अदरवाइज FBI, अगर US involved हो, US के citizens involved हो, तो FBI comes and investigate. So they had to, no option but to allow the Chinese team to come and investigate. अब सुनने में आया, I don't know how far it's true, the Chinese have said or will say कि आप नहीं protect कर सकते, तो हम अपने forces deploy करेंगे on these routes and we will protect our citizens. अब that will be where a very big violation of Pakistan's sovereignty. अगर Pakistan उनको allow करेगा. अभी तक तो नहीं किया, अभी तक तो उन्होंने मना कर दिया, यहाँ भी ग्वादर में भी जी। और अगर पाकिस्तान इतना प्रेशर में आके और इतना हेल्पलेस हो जाता है, फिर तो यू नो इट विल बी अ मेजर वायलेशन ऑफ सॉवरेनिटी। पर इन्वेस्टिगेटिंग टीम को अलाउ करना, हमने जैसे अलाउ किया था जब जो उसमें पठानकोट का ब्लास्ट हुआ था, वो हमने किया था। हाँ, वही हमने किया था, बट देयर वाज टू बी अ रिटर्न विजिट आल्सो, रिटर्न विजिट उन्होंने मना कर दिया। बिल्कुल जैसे कहते हैं कि दाऊद इब्राहिम हमारे यहाँ नहीं है, तो कराची में तो कितने जो बिजनेसमैन है वो खुल के बोल चुके हैं, ऑन रिकॉर्ड बोल चुके हैं ये बात कि उस वो तो रियल एस्टेट का काम करता है वहां पे और धड़ल्ले से बिजनेस कर रहा है, वो कोई रोकथाम नहीं है उसके ऊपर, बच्चे बच्चे को जैसे ये कहते ना टेररिस्ट यहाँ पर नहीं है, सडनली टेररिस्ट यू नो उनकी लाशें कैसे आ रही है। पाकिस्तान ऑलवेज डज दिस, you know, they will deny, हमारे पास तो नहीं है, and then suddenly when the person pops up in a wrong place, oh, so sorry, गलती हो गई। जी जी, अच्छा लास्ट जो हमने शो रिकॉर्ड किया था उसमें हमारी दाइश के हवाले से भी बात हुई थी, और आज या कल ये तालिबान का जो माउथपीस है ना अलमिर साद, इन्होंने ये स्टेटमेंट रिलीज किया है कि इन्होंने दो ताजिक नेशनल्स हैं उनको पकड़ा है और अभी उनको जेल में रखा है अफगानिस्तान में, और उन्होंने अपने कन्फेशंस में ये डिस्क्लोज किया है कि ये ताजिकिस्तान के लोग थे जो रशिया में रह रहे थे, जहां रशिया में होते हुए ही इनको आइसिस ने रिक्रूट किया, और तालिबान ने इनको जब पकड़ा तो इनसे पूछा गया कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं अफगानिस्तान में, तो ये इन्होंने एक्सप्रेस की अपनी इंटेंशन कि हम क्वेटा जाना चाह रहे हैं पाकिस्तान मिलिट्री और रिलीजियस ट्रेनिंग के लिए, तो जो आइसिस के लोग जिनको आइसिस ने रिक्रूट किया ताजिक नेशनल्स को जो रशिया में रह रहे थे, वो वाया अफगानिस्तान कोशिश कर रहे थे क्वेटा जाने की। अगर आपको याद होगा तो मैंने आपसे ये बात लास्ट टाइम कही थी कि ISKP के कुछ यूनिट्स तो अब बाजोर में आपने कहा था KP में हो गए हैं, बट जो दाइश विलाया पाकिस्तान है, जो पाकिस्तान का एक्सक्लूसिव जो उनका मॉड्यूल है IS का, खोरासान इज लाइक identified both in Pakistan and Afghanistan, जो इनका मॉड्यूल है वो क्वेटा में बहुत तेजी पकड़ रहा है, एंड जस्ट सी द कनेक्शन कि उधर से रशिया से वो जा रहे कहाँ हैं, बलूचिस्तान क्वेटा ट्रेनिंग रिलीजियस और मिलिट्री दोनों लेने के लिए, राइट? तो व्हाट इज योर रिएक्शन ऑन दैट कि ये तो अब सामने पता चल रहा है कि पूरा आईएसएस का जो कनेक्शन है वो पाकिस्तान से ही है, ये रिलीजियस इंडोक्ट्रिनेशन आज भी शायद वहीं से हो रही है। It's true. You see, if you go back a little bit, when the ISKP, let's call it ISKP instead of Daesh, Islamic State, Khorasan Province, this was set up in 2014-2015. And initial recruits were disgruntled people from Tehrik-e-Taliban, Pakistan and Taliban. Gradually, their quwwat badhti rahi. And people from Central Asia also joined them. 2017, mein ek split hua tha. When Aslam Farooqi was appointed as the governor. So, जो सेंट्रल एशियन लोग थे ना, ताजिक्स एंड उज़्बेक्स,
they did not like Aslam Farooqi because they felt he was an ISI plant or he had close links with the ISI. So there was a split in the ISKP. And there, उनका जो शक था वो सही निकला क्योंकि बाद में जब असलम फरूके के होने से इनको पैसे भी मिलने लगे आईएसआई से एंड आईएसआई अलाउड देम ट्रेनिंग आल्सो इन देयर टेरिटरी. बाद में हकानी ने बड़ी कोशिश की टू ब्रिंग द टू फैक्शंस टुगेदर एंड सो आई डोंट नो बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ग्रेजुअली जो ताजिक एलिमेंट है इन द आईएसकेपी वो काफी बढ़ गया है. सो द ताजिक एलिमेंट इज स्ट्रॉन्ग. और एक जो टीटीपी और तालिबान को डर इस बात का है कि अगर बहुत प्रेशर टीटीपी पे पड़ा तो टीटीपी के जो लोग हैं वो आईएसकेपी को ज्वाइन कर जाएंगे और कुछ तालिबान के लोग भी ज्वाइन कर जाएंगे. मगर फिलहाल जो थे मॉस्को में अटैक हुआ कैरिड आउट बाय द ताजिक अबे दे वर एक्चुअली आईएसकेपी और दे वर रिक्रूटेड ऑनलाइन जैसे वो कहते हैं पैसे के हिसाब से. बिकॉज उनका जो मॉस्को में जो किया ना it was a suicidal mission but not a suicide mission. ye aap ISKP ka attacks kahin bhi dekhe hain they are willing to die, they blow themselves up, bhagte nahi hain. but in the case of Moscow it was not that they all left the place and ran away. so in any case, so coming back, so ISKP is also spreading its tentacles because unke upar bahut pressure taliban ne dala hai. taliban has carried out a series of operations against the ISKP in afghanistan. So a lot of people from ISKP have come into form of fighter, especially in Bajor. और बाजौर में आपने नोटिस किया होगा जब JUI फजलुर रहमान ग्रुप के खिलाफ के रैलीज को अटैक किया था वो ISKP ने किया था. सो देर इज नाउ अ लार्जर प्रेजेंस और नॉट अबाउट द लार्जर लार्ज प्रेजेंस ऑफ ISKP कार्डर्स इन एक्स फाटा मे बी इन KPK मे बी ऑल्सो इन बलूचिस्तान. सो दैट इज सर्टनली पॉसिबल. और ये जो उन्होंने कहा कि वो क्वेटा जा रहे थे फॉर ट्रेनिंग रिलीजियस ट्रेनिंग एंड मिलिट्री ट्रेनिंग दैट्स अ वेरी सिग्निफिकेंट स्टेटमेंट. उनका माउथपीस जो है अलमर साद उन्होंने ये ट्वीट किया है उनका वो ऑफिशियल हैंडल है. खैर तालिबान से याद आया कि एक और कंस्पिरेसी थ्योरी कह लें रूमर कह लें कल से किसी ने फ्लोट किया हुआ है कि उनको खबर मिली है. खुद तो वैसे वो अफगान है जर्नलिस्ट है जिन्होंने स्टोरी ब्रेक की है पर वो रहते बाहर है. वो कह रहे हैं कि उनके सोर्सेज ने उनको ग्राउंड से बताया है कि दो मेरे ख्याल से दो कहा उन्होंने दो या तीन दो तालिबान जो हैं कमांडर वो अभी भारत में हैं. अफगान जो एम्बेसी है उसका जो पूरा वो जो उसके प्रमाइसेस हैं उसके अंदर ही एक बिल्डिंग में वो है और वो इन द डिस्गाइज ऑफ डिप्लोमैट्स यहाँ पे हैं. अफगान कौंसिल जो है उन्होंने इस चीज को उन्होंने कह दिया है झूठ है डिनाई कर दिया उन्होंने पर उन्होंने ये जो स्टोरी ब्रेक की है. बट अदरवाइज ऑल्सो इंडिया का कहीं ना कहीं कॉपरेशन तो तालिबान के साथ चल रहा है वो नजर तो आ रहा है. तो पहले तो मैं आपका इस पे जानना चाहूंगी आपका क्या रिएक्शन है इस पूरे स्टोरी पे. क्या ये पॉसिबल है कि ऐसा हो सकता है क्योंकि इस पे बहुत ज्यादा बात हो रही है. और सेकेंडली यही बात कि अब कहीं ना कहीं ये तो क्लियर हो गया कि हमारा कॉपरेशन तो तालिबान के साथ है तो डज cooperation also mean some sort of endorsement kyunki bahut log isko ye rang dene ki koshish kar rahe hain ki ye to india ki jo ideology hai uske against hain ye log ye to barbaric log hai aap inko terrorist bolte the aaj aap inke sath baith ke cooperation kar rahe hain. so what are your views about that? see as far as taliban coming and staying in the embassy in delhi ये एक तो डिनाई कर दिया अफगान काउंसिल्स हैव डिनाइड देयर इज नो सच थिंग. तो दूसरे भी अगर आएंगे अगर ये डिप्लोमेटिक पासपोर्ट पे आते हैं तो इनको नोट वर्बल के थ्रू देयर आर टू वीजा है ना काबुल एम्बेसी से हमारी जो टेक्निकल मिशन है दे वुड हैव हैड टू अप्लाई फॉर अ वीजा वहां पे या किसी और कंट्री और वीजा दस दिनों अभी तक तो मुश्किल से ही मिल रहे हैं. तो फिर तो ऑफिशियल चैनल हो जाता है ना. मुझे नहीं लगता इस कोई सदाकत है इस स्टोरी में. जहाँ तक कॉपरेशन का है यस टेक्निकल मिशन है हमने 50,000 टन ऑफ वीट भेजे हैं वी सेंड मेडिसिन कोविड के टाइम में भी हमने भेजा है. तो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर फॉर द इंटरेस्ट ऑफ पीपल ऑफ अफगानिस्तान हमारे रिलेशनशिप तो पीपल ऑफ अफगानिस्तान से है. तो हम किसी गवर्नमेंट को इंडोर्स नहीं कर रहे
इंडिया जो इंटरनेशनल कंसेंसस बनेगा अबाउट रिकॉग्नाइजिंग तालिबान एज एंड व्हेन दिस कंसेंसस इंडिया विल फॉलो दैट कंसेंसस इंडिया विल नॉट ब्रेक रैंक्स और खुद जाके यू नो तालिबान को रिकॉग्नाइज करेगा ऐसा नहीं होगा सो कोऑपरेशन टू मेक श्योर कि आपका एड जो आप भेज रहे हो वो सही जगह पे पहुंच रहा है लोगों को फायदा हो रहा है जिनके लिए भेजा है ये ना हो कि उसमें वो यू नो सही जगह पे ना पहुंचे सो दैट टू दैट लिमिटेड एक्सटेंट यस हमने जो कॉन्फ्रेंस भी थी कपल ऑफ कॉन्फ्रेंसेज वी हैव मेट रिसेंटली जॉइंट सेक्रेटरी गए थे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से उनकी मीटिंग हुई थी फॉरेन मिनिस्टर से सो देर आर एलिमेंट्स बट वी आर बेसिकली टॉकिंग अबाउट एनहेंसिंग कोऑपरेशन फॉर पीपल टू पीपल एंड बेनिफिट अफगान पीपल ये मेरा लास्ट सवाल है आपसे थोड़ा फार फेस्ट है बट मेरे दिमाग में ये चल रहा है बैक ऑफ द माइंड में सो आई थॉट आई आस्क यू अगर कल को ये साबित हो जाता है जैसे रशियंस भी इवेंचुअली तो दे विल बी एबल टू गेट टू द यू नो रूट ऑफ इट कि किसने क्या किया अगर साबित हो जाता है कि आईएस का अटैक है और कहीं ना कहीं जो इंडॉक्ट्रिनेशन है वो एफ पाक रीजन से हो रही है मिलिट्री ट्रेनिंग भी तो कुछ होती है ना सिर्फ आप मेंटल इंडॉक्ट्रिनेशन थोड़ी करते हैं अब जैसे दो लोग पकड़े गए हैं हो सकता है आगे चल के और लोग भी पकड़े जाएं एक टाइम था जब नॉर्दर्न अलायंस हुआ करता था जिसको आजकल रेजिस्टेंस फ्रंट कहते हैं दुनिया भर के जो ममालिक थे उन्होंने उस अलायंस को सपोर्ट किया जो आपस में लॉगर हेड्स पे भी थे उन्होंने भी किया रशिया ने भी किया अमरीका ने भी किया सब ने ही सपोर्ट किया इंडिया ने भी किया आगे चल के ऐसा क्या एक इस तरह का खतरा है कि कल को अगर ये दुनिया को समझ में आने लगे क्योंकि आईएसकेपी आईसिस अलकायदा जैसे जो ग्रुप्स हैं और ये आपस में एलाइज हैं ये दुनिया भर के लिए खतरा है ये सिर्फ अफगानिस्तान पाकिस्तान या हिंदुस्तान के लिए नहीं है अगर आगे चल के ये जो तहासुर है ये बढ़ता जाता है कि इनकी ट्रेनिंग जो है आईएस के जो फुट सोल्जर्स हैं उनकी पाकिस्तान में कहीं हो रही है तो क्या इस रीजन में फिर से उस तरह की कोई इंस्टेबिलिटी आ सकती है क्योंकि लास्ट टाइम अफगानिस्तान के ऊपर तो इन्वेजन इसीलिए हुआ था ना कि आपने ओसामा बिन लादन को बिठा रखा है राइट जबकि तालिबान ने एंड एंड पे तो ये भी कह दिया था चलो हमसे ले लो फिर भी आके उन्होंने इन्वेट किया उन्होंने 20 साल वो यहाँ रहे तो पाकिस्तान इस तरह के जो एक्सपेरिमेंट्स कर रहा है अब दो लोग पकड़े गए हैं तो वो मजाक में तो नहीं पकड़े गए ना कुछ तो कनेक्शन है तो व्हाई आर दे नॉट एबल टू थिंक दिस थ्रू कि इसके रीजन के लिए कितने ज्यादा प्रॉब्लम्स हो सकते हैं ऑलरेडी पाकिस्तान में खुद के इतने मसले चल रहे हैं इस वजह से जी मुझे लगता है इनिशियली पाकिस्तान की स्ट्रेटजी ये थी कि अगर एक और कुव्वत आगे आए लाइक द आईएसकेपी देन सडनली द तालिबान बिकम द गुड गाइस बिकॉज कोई कुव्वत जो आईएसकेपी को के खिलाफ लड़ सकती है उसको डिमोलिश कर देते विल बी द तालिबान फिर अमेरिकन का सपोर्ट आ जाएगा सब पर लोग सपोर्ट करने लगेंगे एंड पाकिस्तान इज बैक इन द गेम पर पाकिस्तान ने अपनी तालिबान से बिगाड़ ली है ना सो अब तो वी दे कांट प्रोजेक्ट कि तालिबान आर द गुड गाइज बट इंटरनेशनली देर इज अ ग्रोइंग फीलिंग कि अगर कोई प्राइमरी एनिमी है वो तो है आईएसकेपी बिकॉज आईएसकेपी बिलीव्स इन ग्लोबल जिहाद तालिबान फॉर द मोमेंट इज रिस्ट्रिक्टेड टू अफगानिस्तान दे डोंट वांट टू स्प्रेड आउट एनीवेयर एल्स कि ये हमारी यू नो वी आर हैप्पी हियर बट वी विल डू आवर सिस्टम ऑफ गवर्नेंस ओवर हियर सो वेस्ट को जो दिक्कत है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को दिक्कत है तालिबान से वो ये नहीं है कि वो एक्सपेंशनिस्ट हैं ये है कि इनकी इंक्लूसिव गवर्नमेंट नहीं है एंड दे आर नॉट ट्रीटिंग वुमेन प्रॉपरली एंड थर्ड कि उनके वहाँ टेररिस्ट पलप रहे हैं बट दे ऑल्सो रिकग्नाइज यूएन की जो रिपोर्ट आती हैं कि तालिबान हैज टेकन सीरियस एक्शन अगेंस्ट आईएस की और कोई नहीं कर सकता जो तालिबान कर सकती है So it will probably there's a feeling कि अगर हम तालिबान को इस लेवल तक सपोर्ट करें कि वो आईएसपीपी को खत्म करे और खत्म ना भी कर सकती तो उनको पूरी तरह से डिग्रेड कर दे तो फिर बाकी रीजन में खतरा नहीं फैलेगा अब जैसे अगर मॉस्को में इस तरह बड़ा अटैक उन्होंने किया है तो ताजिकिस्तान उज्बेकिस्तान ऑल द तांस आर गोइंग टू बी वेरी कॉशियस एंड वरिड कि हमारे पर भी कभी अटैक हो सकता है सो अच्छा जब पाकिस्तान का ये मसला ये है ना कि इट डज नॉट वॉन्ट टू बी इग्नोर्ड किसी ना किसी तरह से वो यूएस को वापस
खींच के लाए रीजन में, तो जो टैप उन्होंने बंद किया हुआ है डॉलर्स का, वो नलका फिर से खुल जाए और उनके पास डॉलर आते रहे। तो पाकिस्तान के फेवर में ये है कि टू ब्रिंग यू नो द यूएस बैक। अच्छा, रिसेंटली अगेन अदर लाइन, ये तो मैंने आपको बता दिया, ट्राइंग टू प्रोजेक्ट कि जो चाइनीज अटैक हुआ था ये अफगानिस्तान से हुआ था। दूसरा लाइन दे आर ट्राइंग टू प्रोजेक्ट इज कि टीटीपी इज एन अलाय ऑफ आईएसकेपी, और टीटीपी उतना ही खतरा है दुनिया के लिए जितना कि आईएसकेपी है। सो अगेन उनको सपोर्ट मिले, बिकॉज यू नो पाकिस्तान इज फेल्ड टू डील विद द टीटीपी, दे डोंट नो व्हाट टू डू विद द टीटीपी। वो यही चाह रहे हैं कि दुनिया आके हमें, हमारी मदद करे, नलका खुल जाए, हमें डॉलर्स मिले टू टेक ऑन द टीटीपी, बिकॉज टीटीपी एंड आईएसकेपी आर द सेम। अच्छा, पीपल हु नो टेररिज्म, हु नो दिस एरिया, नो ये इसमें बिल्कुल कोई सदाकत नहीं है। टीटीपी एक अलग चीज है, आइडियोलॉजी डिफरेंट है, दे आर अलाइड विद तालिबान एंड अलकायदा एंड नॉट विद आईएसकेपी, और तालिबान भी इज अलाइड विद द टीटीपी एंड अलकायदा एंड नॉट विद आईएसकेपी। सो बट पाकिस्तान विल कीप ट्राइंग, बिकॉज पाकिस्तान फील अपने बैकफुट में, वो फील उसको ना विड्रॉल सिम्टम्स हो गए, अरे यार 4 साल हो गए मेरे को डॉलर ही नहीं आए, और वो डॉलर के बगैर तो रह नहीं सकता ना, वो इट्स लाइक अ ड्रग फॉर देम। जी, बट व्हाट इज द रिलेशनशिप लाइक बिटवीन अलकायदा एंड आईएसकेपी टुडे? मतलब ऐसा सुनने में आता है कि कहीं की जगह पे वो बिल्कुल एक दूसरे के साथ अलाइन करते हैं एंड दे आर क्लोजर। आई डोंट थिंक, नॉट सर्टेनली नॉट एट द लीडरशिप लेवल, आई थिंक दे आर कमिंग फ्रॉम डिफरेंट different backgrounds and at the local level maybe there is some fraternization, but I don't think so Al-Qaeda and the ISKP, Al-Qaeda thinks that ISKP is a threat to their global jihad philosophy, ki unko counter kar rahe hain, you know, it's competitive jihad in that they are trying to take the space which Al-Qaeda had at one time. And they have got deep relations with the Taliban because they have been with the Taliban for decades. Right. And they're also at one time very close to the TTP. Because jo unhone shelter aur sanctuary liya tha, wo to TTP ke ilake mein liya tha. Right. Ji. So, mere sawal aaj ke liye to itne hi the. And main aapko phir se zehmat dungi. I hope you enjoyed the show. Do you have any concluding remarks, sir? Nahi, thank you so much. It's always a pleasure. Aapse baat karke. Acha lagta hai. थैंक यू सर, द प्लेजर इज ऑल माइन। मैं हम कभी भी ना सब्सक्राइब करने के लिए बोल ही नहीं पाती हूँ, मुझे ना शर्म आ जाती है, लोग बोलते हैं आप बोलती क्यों नहीं हो। सो आज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज आप कह दें मेरे व्यूअर्स को कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्या पता आपकी बात सुन लें, आप बड़े हैं, आपकी बात को प्लीज, जो भी आपके जो व्यूअर्स हैं जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, प्लीज सब्सक्राइब करें सोनम जी के चैनल को, लाइक करें, शेयर करें, बिकॉज इस चैनल पे आपका जो कंटेंट है ना, जो बहुत काम करती हैं सोनम, डज अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क, और आपने भी देखा होगा ये खुद की इतनी वास्ट नॉलेज है, तो ऑन इश्यूज, इंटरनेशनल इश्यूज, इंटरनेशनल रिलेशन, सिक्योरिटी इश्यूज, यू विल लर्न अ लॉट। तो जरूर इसके सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। थैंक यू सो मच सर, आई ओ यू एन आइसक्रीम फॉर दिस। जब भी नेक्स्ट मिलेंगे पक्का मेरी तरफ से दो आइसक्रीम्स आपको। थैंक यू सो मच, यू आर वेरी स्वीट, वेरी काइंड। फिर से मैं आपको नेक्स्ट दिन में कोई अच्छा सा टॉपिक आएगा तो फिर से बात होगी जरूर, एनी टाइम। थैंक यू।